পাখিদের শারদ প্রাতে বেজে উঠেছে আলোকমঞ্জি ধরণীর বহিরাকাশে অন্তরিত মেঘমালা প্রকৃতির অন্তরাকাশে জাগরিত জ্যোতির্ময়ী জগন্মাতার আগমন বার্তা আনন্দময়ী মহামায়ার পদধ্বনি অসীম ছন্দে বেজে উঠে রূপলোক ও রসলোকে আনে নবভাব মাধুরীর সঞ্জীবন তাই আনন্দিতা শ্যামণী মাতৃকার চিন্ময়ীকে মৃন্ময়ীতে আবাহন আজ চিৎশক্তি রূপিণী বিশ্বজননীর শারদ শ্রী বিমণ্ডিতা প্রতিমা মন্দিরে মন্দিরে ধ্যান বোধিতা মহামায়া সনাতনী শক্তিরূপা গুণময়ী তিনি এক তবু প্রকাশ বিভিন্ন দেবী নারায়ণী আবার ব্রহ্মশক্তি রূপা ব্রহ্মাণী কখনো মাহেশ্বরী রূপে প্রকাশমানা কখনো বা নির্মলা কৌমারী রূপধারিণী কখনো মহাবজ্র রূপিণী ঐন্দ্রী উগ্রা শিবদূতি নিমুন্ড মালিনী চামুণ্ডা তিনি আবার তমোময়ী নিয়তি এই সর্বপ্রকাশমানা মহাশক্তি পরমা প্রকৃতির আবির্ভাব হবে সপ্তলোক তাই আনন্দমগ্ন হে ভগবতী মহামায়া তুমি ত্রিগুণাত্মিকা তুমি রজগুণে ব্রহ্মার গৃহিণী বাগদেবী সপ্তগুণে বিষ্ণুর পত্নী লক্ষ্মী তমোগুণে শিবের বনিতা পার্বতী আবার ত্রিগুণাতীত তুরিয়াবস্থায় তুমি অনির্বচনীয়া অপার মহিমময়ী পরব্রহ্ম মহিষী দেবী ঋষি কাত্যায়নের কন্যা কাত্যায়নী তিনি কন্যা কুমারী আখ্যাতা দুর্গী তিনি আদিশক্তি আগম প্রসিদ্ধ মূর্তিধারী দুর্গা তিনি দাক্ষায়ণী সতী দেবী দুর্গা নিজ দেহ সম্ভূত তেজ প্রভাবে শত্রু দহন কালে অগ্নিবর্ণা অগ্নিলোচনা এই উষা লগ্নে হে মহাদেবী তোমার উদ্বোধনে বাণীর ভক্তি রসপূর্ণ বরণ কমল আলোক শত দল মেলে বিকশিত হোক দিকে দিগন্তে হে অমৃত জ্যোতি হে মা দুর্গা তোমার আবির্ভাবে ধরণী হোক প্রাণময়ী জাগো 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 মা দেবী চণ্ডিকা সচেতন চিন্ময়ী তিনি নিত্যা তাঁর আদি নেই তাঁর প্রাকৃত মূর্তি নেই এই বিশ্বের প্রকাশ তাঁর মূর্তি নিত্যা হয়েও অসুরপীড়িত দেবতা রক্ষণে তাঁর আবির্ভাব হয় দেবীর শাশ্বত অভয়বাণী ইচ্ছেন যদা যদা বাধা দানবোত্থা ভবিষ্যতি তদা তদাবতীর্যাহং করিষ্যামি সংশয়ম পূর্বকল্প অবসানের পর প্রলয়কালের সমস্ত জগৎ যখন কারণ শলিলে পরিণত হল ভগবান বিষ্ণু অখিল শক্তি প্রভাব সংহত করে সেই কারণ সমুদ্রে রচিত অনন্ত শয্যা পরে যোগ নিদ্রায় হলেন অভিভূত বিষ্ণুর যোগ নিদ্রার অবসান কালে তাঁর নাভিপদ্ম থেকে জেগে উঠলেন ভাবিকল্পের সৃষ্টি বিধাতা ব্রহ্মা কিন্তু বিষ্ণুর কর্ণমলজাত মধুকৈত অবসুরোদ্দয় ব্রহ্মার কর্ম অস্তিত্ব বিনাশে উদ্যত হতে পদ্মজনী ব্রহ্মা যোগ নিদ্রায় মগ্ন সর্বশক্তিমান বিশ্বপাতা বিষ্ণুকে জাগরিত করবার জন্য জগতের স্মৃতি সংহারকারিণী বিশ্বেশ্বরী জগজ্জননী হরিনেত্র নিবাসিনী নিরুপমা ভগবতীকে স্তবমন্ত্রে করলেন উদ্বোধিত এই ভগবতী বিষ্ণু নিদ্রারূপা মহারাত্রি যোগ নিদ্রা দেবী।
वं स्वाहा वं स्वधा वं हि वषट्कारः स्वरात्मिका सुधा त्वम शरीनित्ये त्रिधामत्रात्मिका स्थिता अर्धमात्रा स्थिता दिव्या यानि चर्या विशेषतः त्वमेव धा त्वं धारित्री त्वं देवी जननी परा त्वैव धार्यते सर्वं तवैतत् सृज्यते जगत् तवैतत् पाल्यते देवी त्वमत्यन्ते च सर्वदा विसृष्टौ सृष्टिरूपा त्वं स्थितिरूपा च पालने तथा सकृतिरूपान्ते जगतोऽस्य जगन्मये महाविद्या महामाया महामेधा महास्मृतिः महामोहा च भवती महादेवी महासुरी प्रकृतिस्त्वं च सर्वस्य गुणत्रयविभाविनी कालरात्रिर्महारात्रि भोहरात्रिश्च दारुणा त्वं श्री स्वविश्वरी त्वं ह्री स्वं बुद्धिर्बोधलक्षणा लज्जा पुष्टिस्तथा तुष्टि स्वं शान्ति एक्शान्तिरेव च खड्गिनी शूलिनी घोरा गदिनी चक्रिणी तथा शङ्खिनी चापिनी बाण भूषुणी परिघायुधा सौम्य सौम्यतराशेष सौम्यद्वस्वती सुन्दरी परापराणं परमा त्वमेव परमेश्वरी। तखन प्रलय अंधकार रूपी नितामसी देवी ऐस्तवे प्रबुद्धा हुए विष्णुर अंग प्रत्यंग थेके बाहिर हलन विष्णुर जोग निद्रा भंग हल विष्णु सुदर्शन चक्र चालने मधुकैटभेर मस्तक छिन्न करलें पुनराय ब्रह्माधान मग्न हलन। এদিকে কালান্তরে দুর্ধর্ষ দৈত্যরাজ মহিষাসুরের পরাক্রমে দেবতারা স্বর্গের অধিকার হারালেন অসুরপতির অত্যাচারে দেবলোক বিষাদ ব্যথায় পরিব্রণ হয়ে গেল দেবগণ ব্রহ্মার শরণাপন্ন হলেন। ব্রহ্মার বরে মহিষাসুর অপরাজেয় তার দ্বারা দৈত্যরাজের ক্ষয় সম্ভবপর নয় জেনে তারই নির্দেশে অমরবৃন্দ কমলযোনি বিধাতাকে মুখপাত্র করে বৈকুণ্ঠে গিয়ে দেখলেন হরিহর আলাপনে রত ব্রহ্মা সম্মুখে নিবেদন করলেন মহিষাসুরের দুর্বিষহ অত্যাচার কাহিনী স্বর্গভ্রষ্ট দেবদাকুলের এই বার্তা শুনলেন তারা। শান্ত যোগীবর মহাদেবের সুগৌর মুখমণ্ডল ক্রোধে রক্ত জবার মতো রাঙাবরণ ধারণ করলে আর শঙ্খ চক্র গদাবদ্ধধারী নারায়ণের আনন রুকুটি কুটির হয়ে উঠল। তখন মহাশক্তির আহ্বানে গগনে গগনে নিনাদিত হল মহাশঙ্খ বিশ্বজোরি বিষ্ণু রুদ্রের বদন থেকে তেজরাশি বিচ্ছুরিত হল ব্রহ্মা ও দেববলের আনন্দ থেকে তেজ নির্গত হল এই পর্বত প্রমাণ জ্যোতিপুঞ্জ প্রজ্জ্বলিত হুতাশরের ন্যায় দেবীপ্যমান কিরণে দিগমণ্ডল পূর্ণ করে দিলে ওই তেজরশ্মি একত্র হয়ে পরমারূপবতী দিব্য শ্রীমূর্তি উৎপন্ন হল তিনি জগন্মাতৃকা মহামায়া এই আদ্যা দেবী ঋক মন্ত্রে ঘোষণা করলেন আত্মপরিচয়। পূর্ব স্ত্রীমূর্তি মহাশক্তি দেবগণের অংশ সম্ভূতা দেবগণের সমষ্টিভূত তেজপিণ্ড এক পরবর্ণিনী শক্তিস্বরূপিনী দেবী মূর্তি ধারণ করলে এই দেবীর আনন শ্বেতবর্ণ নেত্র কৃষ্ণবর্ণ অধরপল্লব আরক্তিম ও করতলদ্বয়তাম্রাভ তিনি কখনো বা সহস্রভূজা কখনো বা অষ্টাদশভূজা রূপে প্রকাশিত হতে লাগলেন। এই ভীমকান্ত রূপিণী দেবী ত্রিগুণা মহালক্ষ্মী তিনি আদ্যা মহাশক্তি
महादेवी महामहिमय आविर्भाव वरण गीत ध्वनित उठल। देवी आविर्भाव शुभ बार्ता प्रचारित हल, सकल देव देवी महादेवी के वरण कल्याण गीति माले सेवा कल्याण राग चंदने जगन माता चंडिका उपासकेर धनदात्री ब्रह्म चैतन्य स्वरूपा सर्वोत्तम महिमा महादेवी अंतर्जाम रूपे व्यक्त हुई गुलोक भूलोक भुवन मोहिनी सर्व विराजमाना जगदीश्वरी आपन महिमा द्यावा पृथ्वी और सृष्टिर मध्य परिव्याप्त हुए अवस्थान करें। परम चैतन्य रूपा मानवे कल्याणे सर्वमंगला होनुदबुद्धा देवी नित्या तथापि देवगणेर कार्य सिद्धि हेतु सर्वदेव शरीर यथेय पुण्य थेके तखन प्रकाशित हयेछेन बोले तार ऐ अभिनव प्रकाश वा आविर्भावी महिषमर्दिनीर उत्पत्ति रूपे ख्यात हल। देवी सज्जिता हलन अवरूप रणचण्डी मूर्तिते, हिमाचल दिलेन सिंहवाहन, विष्णु दिलेन चक्र, पिनाक पाणी, शंकर दिलेन शूल, जम दिलेन तार दंड, कालदेव सुतीक्ष्ण खड्ग, चंद्र अष्टचंद्र शोभा चर्म दिलेन, धनुर्बाण दिलेन सूर्य, विश्वकर्मा अभेद वर्म, ब्रह्मा दिलेन अक्षमालाक मंडलु, कुबेर रत्नहार, सकल देवता महादेवी के नाना अलंकार अलंकृत विविध प्रहरण सुसज्जित करे असुर विजय यात्रा जेते प्रार्थना करलें। रणदुन्दुविध्वनिते विश्व संसार निनादित होते लागल। यात्रार पूर्वे सुर नर लोकवासी सकले दश प्रहरण धारिणी दशभुजा महाशक्ति के ध्यान मंत्रे करलें अभिवंदना। देवी अष्टादश भुजा मूर्ति परिग्रह करे शंखे दिलेन फुत्कार, देवी रण आह्वान शब्द अनुसरण करे ससैन्ये धावमान हलो महाबलशाली महिषासुर। असुरराज लक्ष्य करलेन महालक्ष्मी देवीर तेज प्रभाय त्रिलोक ज्योतिर्मय, तार मुकुट गगन चुम्बन करछे पदभरे पृथ्वी आनता आर धनुकटंकारे रसातल प्रकम्पित। देवसेनापति महाशक्तिर जय मंत्रेर गुणे देवी के दान करलेन महाप्रीति। देवीर संगे महिषासुरेर प्रबल संग्राम आरम्भ हल। देवीर अस्त्र प्रहारे सेना छिन्न भिन्न होते लागल। महिषासुर अनेकखने रूप परिवर्तन करे नाना कौशल विस्तार करले महिष थेके हस्ती रूप धारण करले। आबार सिंह रूपी दैत्येर अनन्मत्तता देवी प्रसवित करलें। पुनराय नयन विमोहन पुरुष बेशे आत्मप्रकाश करले ओ इंद्रजाली। देवीर रूढ़ प्रत्याख्यान पे आबार महिष मूर्ति ग्रहण करले। रणबाद्य दिके दिगंतरे निनादित चतुरंग निये असुरेश्वर देवी के पराजित करबार मानस उल्लसित। देवीर बाहन सिंहराज दावाग निर्मत समस्त रणक्षेत्रे शत्रु निधरे दुर्निवार हये उठल। नाना प्रहरण धारिणी देवी दुर्गा मधुबाहु कत्ते कत्ते महिषासुरके सदम्भे बोलें गर्ज गर्ज स्खलन मूढ़ मधु यावत् पिबाम्यहम् मयास्तै हतैस्त्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवता। देवतागण सानन्दे देखलें दुर्गा महिषासुर के शूले विद्ध करेछेन। आर खड़ग निपाते दैत्येर मस्तक भुलुण्ठित, तखन असुरनाशिनी देवी महालक्ष्मी आराधना गीति सुषमा देवा पृथ्वीते परिव्याप्त हल।
हे देवी चंडिका तुम्हार पुण्य स्तव गाथा ऐश्वर्य सौभाग्य आरोग्य शत्रुहानि ओ परम मोक्ष लाभेर उपाय तुम्हार स्तव मंत्रे मानव लोके जागरित हो भूमानंदेर अपूर्व प्रेरणा। देवी प्रपन्नार्ति हरे प्रसीद प्रसीद मातर जगतो अखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरी पाहि विश्वम स्वीश्वरी देवी चराचरस्य आधारभूता जगतस्त्वमेका मही स्वरूपेण यतः स्थितासि अपां स्वरूपस्थितया तवै तदप्यायते कृष्णम् अलङ्घ्य वीर्ये वैष्णवी शक्तिर अनंत वीर्या विश्वस्य बीजं परमासि माया सम्मोहितं देवी समस्तमेतत् वैत सन्ना भुवि मुक्ति हेतु विद्या समस्ता सब देवी भेदा स्त्रियः समस्ता सकला जगत्सु तवैकया पूरितमम्बयैतत् तापि स्तुतिः सद्य परापरोक्तिः स्वर्गभूता यदा देवी स्वर्गमुक्ति प्रदायिनी वंसूता सुतये कावा भवन्तु परमुक्तयः सर्वस्य बुद्धिरूपेण जनस्य निधि संस्थिते स्वर्गापवर्गदे देवी नारायणी नमस्तुते कलाकक्षादि रूपेण परिणाम प्रदायिनी विश्वस्योपरतौ शक्ते नारायणी नमस्तुते सर्वमंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमस्तुते सृष्टि स्थिति विनाशानां शक्तिभूते सनातनी गुणाश्रये गुणमये नारायणी नमस्तुते शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमस्तुते हंसयुक्त विमानस्थे ब्रह्माणी रूपधारिणी दौशाम्भाशरिके देवी नारायणी नमस्तुते त्रिशूलचंद्राही धरे महावृषभवाहिनी माहेश्वरी स्वरूपेण नारायणी नमस्तुते मयूरकुक्कुटवृते महाशक्तिधरे नघे कौमारी रूपसंस्थाने नारायणी नमस्तुते शङ्खचक्रगदाशारं गृहीत परमायुधे प्रसीद वैष्णवी रूपे नारायणी नमस्तुते गृहीतग्रमहाचक्रे दंश्यधृतव सुन्दरे वराहरूपिणी शिवे नारायणी नमस्तुते नृसिंहरूपिणुग्रेण हद्दुदैत्यानिकृतोद्यमे त्रैलक्यप्राणसहिते नारायणी नमस्तुते कीरीटिनि महावज्रे सहस्रनयनोज्ज्वले वृत्रप्राणहरे चैन्द्री नारायणी नमस्तुते शिवदूती स्वरूपेण हतदैत्यमहाबले घोररूपे महारावे नारायणी नमस्तुते दंशाकरालवदने शिरोमालाविभूषणे चामुण्डे मूर्णवधने नारायणी नमस्तुते लक्ष्मीलज्जे महाविद्ये वृद्धे पुष्टिस्वधे ध्रुवे महारात्रि महाविद्ये नारायणी नमस्तुते मिधे सरस्वती वरे भूतिवभ्रवितामसि नियते त्वंगसी देशे नारायणी नमस्तुते सर्वस्वरूपे सर्वेशे सर्वशक्ति समन्विते भयभ्युस्राहिरो देवी दुर्गे देवी नमस्तुते एतत्ते वदनं सौम्यं लोचनत्रय भूषितं पातु नः सर्वभूतेभ्य कात्यायनी नमस्तुते ज्वालाकरालमत्युग्रं शेषासूरसूदनं त्रिशूलं पातु नो भीतिर्भद्रकाली नमस्तुते हिनस्ति दैत्यतेजांसि स्वदेनापूर्यया जगत् सा घण्टा पातु नो देवी पापेभ्यो अनसुतानिव असुरासृग्वथापङ्कचित्तस्ते करोज्ज्वलः
शुभाय खड़गो भवतु चंडिके वाग्नथावयम् भोगान शेषान अपहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान अभीष्टा त्वामश्रितान नवीपन्नराण त्वामश्रिताध्याश्रयथां प्रयान्ति एतत्कृतं यत् कदलन्तयाद्य धर्मदिशा देवी महासुराणां रूपैर् अनेकैर् बहुधात्ममूर्ति कृताम्बिके तत्प्रकरति कान्या विद्यासु शास्त्रेषु विवेकोद्दीपस्वाद्येषु वाक्येषु च कात्मदन्या ममत्तगत्ते अतिमहान्धकारे बिभ्रामयत्येतदतीव विश्वम् रक्ष्यांशि यत्र ग्रवीशाश्च नागा यत्रारयो दस्युबलादि यत्र धावानलो यत्र तगादिबद्धे तत्र स्थिता त्वं परिपासि विश्वं विश्वेश्वरी त्वं परिपासि विश्वं विश्वात्मिका धारसीति विश्वं विश्वेशवन्या भवति भवन्ति विश्वाश्रया ये तै भक्ति नम्रा देवी प्रसीद परिपालय नोरिभीतिर्नित्यं यथा असुरवधाद दुनैव सिद्ध्य पापानि सर्व जगदाज्य शमनयाशु उत्पात पाक जनितांश महोपसर्गात् पणसालं प्रसीद त्वं देवी विश्वार्तिहारिणी त्रैयक्यवासिना विद्ये लोकानां वरदा भव। देवी रक्षय कृपा कनापे सप्तलोकानंदित प्रथम कल्पे देवी कात्तायन नंदिनी कात्तायनी अष्टादश भुजा उग्रचंडा रूपे महिषमर्दन करें। द्वितीय षोड़श भुजा भद्रकालीर हस्ते मर्दित है महिष। और तृतीय वर्तमान कल्पे दश भुजा दुर्गा रूपे महादेवी सुसज्जिता महिषमर्दिनी। अखिल मानव कंठे धनित पुष्पांजलि स्तोत्र वंदना। नमो देव्यै महादेव्यै शिवायै सततं नमः। नमः प्रकृत्यै भद्रायै नियतः प्रणतास्मदां रौद्रायै नमो नित्यायै गौर्यै धात्र्यै नमो नमः। जस्नायै चन्द्ररूपिण्यै सुखायै सततं नमः। कल्याण्यै प्रणतावृद्ध्यै सिद्ध्यै कुर्वो नमो नमः। नैऋत्यै भवृताङ् लक्ष्म्यै सर्वाण्यै ते नमो नमः। दुर्गायै दुर्गपालायै सारायै सर्वकारिण्यै ख्यात्यै तथैव कृष्णायै धूम्रायै सततं नमः। अतिसौम्यातिरौद्रायै नतास्तस्यै नमो नमः। नमो जगत्प्रतिष्ठायै देव्यै कृत्यै नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायेति शब्दिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु चेतनस्यभिधीयते नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु निद्रारूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु क्षुधारूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
या देवी सर्वभूतेषु छाया रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु तृष्णा रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु एक्षान्ति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु याति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु लज्जा रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु शांति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु श्रद्धा रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु कांति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु वृत्ति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु वृत्ति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु दया रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु तुष्टि रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु भ्रांति रूपेण शासिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः इन्द्रियाणामधिष्ठात्री भूतानां च अखिलेषु या भूतेषु सततं तस्यै व्यक्तिदेव्यै नमो नमः जीति रूपेण या कृष्णं एतद्व्यक्त्य स्थिता जगत् नमस्तस्यै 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 नमो नमः श्री श्री चंडिका गुणातीता अगुणमयी सगुण अवस्थाय देवी चंडिका अखिल विश्वेर प्रकृति स्वरूपिणी तिनि परिणामिनी नित्या निर्गुण चैतन्य सृष्टि प्रक्रियाय जे शक्तिर मध्य दिए क्रियाशील रूपे अभिव्यक्त हन सेई शक्ति बाक अथवा सरस्वती तार स्थिति कालोचित शक्तिर नाम श्री वा लक्ष्मी आबार संहार काले तार जे शक्तिर क्रिया दृष्ट है ताई रुद्रादी दुर्गा एकाधारे ऐ त्रिमूर्ति आराधनाय दुर्गोत्सव ऐ तीन मा त्रिमूर्तिर पूजाय ओ आरत्रिके मानव जीवनेर कामना साधना सार्थक हय चतुर्वर्ग लाभ करे मत्तलोक सर्वैश्वर्यमयी देवी नित्या हय बारंबार आविर्भूता हन तिनि जगत के रक्षा ओ प्रतिपालन करें देवीर करुणा असीम विधात्री वरदार करुणार पुण्य विश्व निखिल विमोहित अमृत रस वर्षिणी महादेवीर अमल रूपेर सुषमा प्रतिभात धरित्रीर ध्यान गरिमाय जयंती चरणे च
चिरंतनी भैरव ध्यान रता पुजारी भैरवीते गीतांजलि प्रदान करे धन्ना फलन आ गीत वाणी आज अनिले सुनिले नवीन जरुणोदय दीके दीके संचारित।